हम सबको पता है कि देखो गुड्स चला गार्ड को तो इलेक्ट्रिसिटी नहीं दी जाती, लेकिन आपने कभी सोचा है कि गुड्स गार्ड कैबिन में क्या सोलर बता रहा पैनल्स है? क्यों नहीं लगाए देखो जाते? तो, अगर सोलर सोलर लग जाए पैनल तो इनको लगवाने के तपती लिए गर्मी बोल रहा में ट्रेन। बिना लाइट और पंखे के तो नहीं रहना पड़ेगा ना। लेकिन लगाओ रेलवे ऐसा खर्ची, बहुत चाहती ज्यादा नहीं। क्यों? खर्चा आइए है। बताता हूँ। पहली बात ही सोलर पैनल्स को ठीक। लगवाने में रेलवे का अच्छा देखो, खासा खर्चा दिखाओ होगा, तो और कैसे ऊपर से जोड़ी एक्सट्रीम जाएगी। वेदर कंडीशंस की वजह से लगाई इनको जाएगी। मेंटेनेंस खाओ का भी तो खर्चा खाना। अलग से लगेगा। यहाँ दूसरा देखो, बात ये है कि खाओ मेनली तो ब्रेक धो गार्ड्स के खर्ची रहने का और खर्चा। ब्रेकिंग के लिए ही यूज होती है। नहीं रेलवे के लगाता अकॉर्डिंग है। गुड्स गार्ड को लाइट और वॉकी टॉकी की ही जरूरत होती है, जो कि बैटरी पे भी चल सकती है। तो वो फोन से क्यों पैसा खाली खर्चा बात करना कैसे चाहेगी? करते